Dear class 9th students, today's lesson is drainage. So firstly, you should understand the meaning of drainage. What is the meaning of drainage? It is written here in the first line. The river system of an area is known as drainage. What is drainage? The river system of an area is known as drainage. In this lesson, known as drainage. You are going to study about all the rivers, lakes, etc. on the surface of our country. What is the system of drainage on our country? How the rivers flow? What are the nature of river? Whether they are perennial or seasonal? In which direction they flow? Rivers always flow towards the slope. If the slope is towards western side, in that area, the river will flow in towards west in Arabian Sea. If the slope is towards eastern side, the rivers are going to flow into the Bay of Bengal. There are some areas also like Central Highland. Northern part of peninsular India has slope towards north. So in this part, the rivers are flowing towards north and joining river Yamuna, as you have studied in the previous lesson. Can you name some rivers which are flowing towards north to join river Yamuna from the Central Highland? Name them. Yamuna. Indus. No. Chambal River. Yes. Now say, start saying. Chambal, Ganga, Ghagra. No. One river. Chambal, Betwa, Sindh, Ken, Son, etc. These are the north flowing rivers from the Central Highland. Itna jaldi bhul gaye tum log. Padhe the ki nahi? Ye batao. Jab aap Central Highland pad rahe the. Yes, ma'am. में दो parts है ना, Central Highland और Deccan Plateau. तो जब सेंट्रल हाइलैंड्स के रिवर्स पढ़ रहे थे तो उसमें पढ़े थे ना कि रिवर चंबल, रिवर बेतवा, सिंध, केन, सोन, ये सारे रिवर हैं जो नॉर्थवर्ड फ्लो करते हैं. तो इंडिया में कई तरह का ये है, ग्रेडियंट है, स्लोप है. कुछ नॉर्थ की तरफ बहने वाले रिवर हैं, मैक्सिमम रिवर ईस्टवर्ड हैं, और कुछ रिवर वेस्टवर्ड फ्लोइंग रिवर्स भी हैं. तो ये सब डिपेंड करता है किस बात पे, स्लोप ऑफ द लैंड. मेनली slope of the land decides the direction of flow of water, right? So first question arises from here is that what do you understand by the term drainage? Your copy is ready in your fair geography fair copy. Yes, ma'am. You start writing. Yes, ma'am. Yes, ma'am. First question. Repeat the question. What is the term drainage describes? What is the term drainage describes? Or simply, what is drainage? है ना, कोई एक सा लिखो. Repeat the question. What is drainage? What is the term drainage describe? What is the term drainage describe? ठीक है, अब answer लिखो. The river system of an area is known as drainage. For example, सभी लोग फेयर कॉपी में लिखना, ठीक है? तो आपका नोट्स प्रिपेयर हो रहा है. Yes, ma'am. The term drainage describes the river system of an area. First up, for example, the Ganga river system
comma, the Indus River system, etc., etc. Yes, ma'am. Okay. Now you repeat the answer. बहुत सारे रिवर सिस्टम है, जैसे ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम है, तो जब भी रिवर सिस्टम हम कहेंगे तो उसका मतलब ये हो गया कि मेन रिवर तो ब्रह्मपुत्र है ही, और उसके साथ उसके बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज भी हैं। ट्रिब्यूटरीज को मिलाते हुए हम क्या कहते हैं, रिवर सिस्टम कहते हैं, ठीक है ना। जब जैसे गंगा रिवर सिस्टम है, इसका मतलब ये हो गया कि नॉर्थ से आने वाले सारे ट्रिब्यूटरीज जैसे घग्गर, गंडक, घाघरा, कमला, बागमती, बहुत सारे रिवर्स हैं जो हिमालय से आते हैं और गंगा को ज्वाइन करते हैं, कोसी, ये सब। और हिमालय गंगा को ज्वाइन करने वाले इधर साउथ से भी आने वाले रिवर्स हैं, जैसे रिवर सोन है ना, और यमुना को ज्वाइन करने वाले रिवर चंबल, बेतवा, सिंध और केन है, जो कि इलाहाबाद में आकर यमुना भी किसको ज्वाइन कर लेती है, गंगा को ज्वाइन कर लेती है। गंगा सारे ट्रिब्यूटरीज मिलाते हुए तब हम क्या कहते हैं, रिवर सिस्टम कहते हैं। और जो मेन रिवर है वही उसका नाम होगा, जैसे गंगा रिवर सिस्टम, इंडस रिवर सिस्टम, ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम, ठीक है। चलो अब इसके आगे बढ़े। यू विल नोटिस ऑल स्ट्रीम्स फ्लोइंग फ्रॉम डिफरेंट डायरेक्शंस कम टुगेदर टू फॉर्म द मेन रिवर व्हिच अल्टीमेटली ड्रेन्स इनटू द लार्ज वाटर बॉडी सच अ लेक, सच एज अ लेक और अ सी और एन ओशन। इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम हाईलैंड को देखें, हाई एरियाज को देखें, हिली एरियाज में देखें, तो कई सारे स्ट्रीम्स आते रहते हैं कई डायरेक्शन से, इधर से उधर से आते हुए, और स्लोप के अकॉर्डिंगली फ्लो करते हुए वो फिर आके एक में मिल जाते हैं, और एक में मिलने के बाद एक मेन रिवर सिस्टम का ये होता है, शुरुआत होती है। तो और फिर वही रिवर सिस्टम आगे बढ़ते हुए अल्टीमेटली कहाँ जाती है, किसी सी में जाती है या लेक में ड्रेन हो जाती है। तो इस पूरे सिस्टम को, पूरे होल पाथ ऑफ द रिवर इज नोन एज द रिवर सिस्टम इन विच देयर इज अ मेन रिवर अलोंग विद द ट्रिब्यूटरी रिवर्स। और रिवर जहां शुरू होती है उसको कहते हैं ओरिजिन, ओरिजिन या सोर्स ऑफ रिवर कहते हैं, और रिवर जहाँ एंड होती है उसको क्या कहते हैं, माउथ ऑफ द रिवर, ठीक है। तो ये याद रखना, व्हाट इज द स्टार्ट ऑफ द रिवर नोन एज ओरिजिन, ओरिजिन, ओरिजिन या सोर्स ऑफ द ओरिजिन और द सोर्स ऑफ द रिवर, एंड माउथ इज द ओरिजिन और द सोर्स ऑफ द रिवर, एंड पॉइंट ऑफ द रिवर, एंड ऑफ द रिवर, एंड ऑफ द रिवर। हाँ, लाइक इन यस्टरडेज क्लास यू स्टडीड अबाउट द माउथ ऑफ द रिवर वेयर एस्चुरीज एंड डेल्टाज आर फॉर्म्ड, है ना। एस्चुरी और डेल्टा कहाँ पे फॉर्म होंगे, हमेशा एंड में, माउथ के पास, एंड में, माउथ पे। तो ये हो गया रिवर का पूरा, पूरे कोर्स। और रिवर के होल कोर्स को ना थ्री पार्ट्स में बांटते हैं, अपर कोर्स, मिडिल कोर्स और लोअर कोर्स। लोअर कोर्स फिजिकल ज्योग्राफी जो इंडिया का पढ़ रहे थे तुम लोग सेकेंड लेसन, उसमें भी बताया गया था, है ना। जैसे गंगा रिवर सिस्टम है तो जब तक वो हिली एरिया में फ्लो कर रही है तो उसको क्या कहते हैं, अपर कोर्स ऑफ द रिवर। व्हेन इट एंटर्स इनटू द प्लेन लैंड इट इज नोन एज इट्स मिडिल कोर्स, एंड द पार्ट ऑफ द रिवर व्हिच इज क्लोज टू द सी इज नोन एज लोअर कोर्स ऑफ द रिवर। फॉर एग्जाम्पल, लिसन, फॉर एग्जाम्पल रिवर गंगा इन उत्तराखंड इज नोन एज इट्स अपर कोर्स, in UP and Bihar it is known as its middle course, in West Bengal and in Bangladesh the river is known as in its lower course, right? ठीक है ना, एक अंदाजा मिल गया ना। yes, ma'am. रिवर के सिस्टम को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, रिवर के कोर्स को, और रिवर के फंक्शन को भी थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो बताओ, what are the three major functions of river? Erosion, transportation and deposition. Transportational and depositional. हाँ, तो ये question में के form में एक लिख लो, तो what are the three major functions of a river? Erosion,
what are the three major functions of a river? Write the answer. The three major functions are, number one, erosional work. Number two, transportational work. Number three, depositional work. Repeat the answer. The three major function of a river are, first, erosional work. The three main function of river are erosional work, transportational work, and depositional work. हाँ ठीक है. दिव्या, अवरण, सब तुम लोग एक ही करके जवाब देना है ना? Okay ma'am. चलिए आगे next जो है वो ये दिख रहा है. The area drained by a single river system is called drainage basin. अब ड्रेनेज बेसिन किसको कहते हैं? कि उस पूरे एरिया को, मान लो ये जो डायग्राम तुम देख रहे हो, तो यहां से यहां तक ये जो पूरा एरिया है, ये एक ड्रेनेज बेसिन हो गया, समझ गए? दूसरा ड्रेनेज बेसिन ये हो गया, ये ड्रेनेज बेसिन का दूसरा एग्जांपल. मतलब एक ट्रिब्यूटरी, एक मेन रिवर और उसके जितने सारे ट्रिब्यूटरी उस एरिया में फैले हुए हैं, वो पूरे एरिया को उस रिवर का बेसिन कहा जाता है, ठीक है ना? तो और स्ट्रीम किसको कहते हैं? इसी रिवर के धारे को स्ट्रीम कहते हैं. तो लिखो, एक अगला क्वेश्चन लिखो. What is a drainage basin? Write the answer. The area drained by a single river system, the area drained by a single river system is called a drainage basin. जैसे देखो, इफ यू सी द लैंड ऑफ बिहार, यू कैन सी दैट बिहार इज अ ड्रेनेज बेसिन ऑफ रिवर गंगा. ठीक है ना? रिवर गंगा का ये ड्रेनेज बेसिन है बिहार. कैसे? क्योंकि सिर्फ गंगा ही नहीं है, नॉर्थ से आने वाले रिवर, साउथ से आके, मतलब राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी, सब मिला करके जितना एरिया कवर हो रहा है और जितने दूर दूर तक के एरिया को रिवर या उसके ट्रिब्यूटरी का वाटर मिल रहा है, वो सब उसका ड्रेनेज बेसिन होता है. ठीक है, आंसर रिपीट करो. क्या लिखे? The area drained by a single river system is called a drainage basin. फॉर एग्जाम्पल गंगा बेसिन लिखो. फॉर एग्जाम्पल गंगा बेसिन, कमा, इंडस बेसिन, ब्रह्मपुत्र बेसिन एक्सेट्रा. नेक्स्ट, अ क्लोजर ऑब्जर्वेशन ऑन अ मैप will indicate that any elevated area, elevated area का मतलब हो गया high area, any elevated area such as a mountain or an upland separates two drainage basins, such an upland is known as water divide. अब ये next geographical term आ गया, water divide. कोई भी high area, जैसे यहाँ diagram में देख रहे हो ना, ये अगर कोई हिली एरिया है यहाँ से वहां तक, या कोई भी एलिवेटेड एरिया है, तो रिवर जो है चाहे तो इस तरफ फ्लो करेगी, इसके ईस्टवर्ड या इसके वेस्टवर्ड, है ना? तो एलिवेटेड एरिया क्या करता है? ड्रेनेज बेसिन को डिवाइड करता है ना? मान लो अगर इधर
गंगा ड्रेनेज बेसिन है तो इंडिया के दूसरे तरफ वेस्ट की तरफ इंडस रिवर सिस्टम हो जाता है, इंडस का ड्रेनेज बेसिन हो जाता है। अभी तुमको उसको मैप में हम दिखाते हैं, ठीक है, कि किस तरह से ये ड्रेनेज बेसिन अलग अलग है। पहले इसको लिख लो, व्हाट इज अ वाटर डिवाइड। क्वेश्चन लिखो, व्हाट इज अ वाटर डिवाइड। And start writing the answer. An elevated area. Start writing from here. An elevated area, such as a mountain or an upland, an elevated area, such as a mountain or an upland, separates two drainage basins. Separates two drainage basins. Such an upland is known as a water divide. अब तुम्हें यहाँ example add करना है अपना, है ना? अपने खुद से एक example add करेंगे आप. For example, Ambala water divide, comma, Western Ghat water divide. For example, Ambala, AMBALA, Ambala water divide, comma, Western Ghat water divide. Western Ghat mountain है ना, वो भी एक water divide का काम करता है, क्योंकि वेस्टर्न घाट से या तो रिवर वेस्ट की तरफ फ्लो करते हैं या ईस्ट वर्ड फ्लो करते हुए बे ऑफ बंगाल में चले जाते हैं। आवरण, आवरण वत्स, रिपीट द आंसर। यस मैम। An elevated area such as a mountain or an upland separates drainage basins. Such an upland is known as water divide. Example, Ambala water divide and Western Ghat water divide. Aditya Hansraj, you also repeat the answer. An elevated area such as mountain and upland separate two drainage basin is called water divide. For example, Ambala water divide and Western Ghat water divide. हाँ, ठीक है। अब तुम्हें अब एक न्यू शेयर करके दिखाते हैं इसी डायग्राम को और भी, ठीक है? ये शेयर हो रहा है? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. हाँ, लैंड इस तरह से ऐसे बनाया हुआ है, देख रहे हो ना, कि ये बीच बीच में क्या है, ये एलिवेटेड एरिया है, ऊंचा एरिया है, ये भी एलिवेटेड एरिया है और ये भी एलिवेटेड एरिया है इस तरह से। तो जहां भी हाईलैंड या अपलैंड है तो उसके उधर रिवर चाहे तो उस तरफ फ्लो करेगी, चाहे तो रिवर इस तरफ फ्लो करेगी, है ना? यहाँ की जितनी ट्रिब्यूटरी रिवर है वो फ्लो करते हुए यहाँ के मेन स्ट्रीम में मिल जा रही है और यही रिवर ऐसे आगे बढ़ रही है, ठीक है ना? सारे ट्रिब्यूटरी रिवर आके मेन स्ट्रीम में मिल रहे हैं यहाँ पे और यही मेन स्ट्रीम आगे जा रही है, क्योंकि जैसा स्लोप है ना वैसे ही रिवर का फ्लो होता है, उसी हिसाब से फ्लो होता है। तो अगर इंडिया या किसी भी जगह में ये रिवर सिस्टम अगर दो डिफरेंट डायरेक्शन में जा रहा है, इसका मतलब ही है कि बीच में कोई ना कोई वाटर डिवाइड है। देखो, इंडस रिवर सिस्टम नॉर्थ वेस्ट की तरफ जा रहा है, ठीक है, और गंगा रिवर सिस्टम ईस्ट की तरफ जा रही है इंडिया में, तो इसका मतलब ही है कि वहां पे कोई हाईलैंड या अपलैंड है, नहीं तो इंडस भी ईस्ट की तरफ ही फ्लो करती, ठीक है ना? तो ये देख लिए यहाँ क्या क्या लिखा हुआ है। ये सारे ट्रिब्यूटरी रिवर हैं, जो छोटे छोटे स्ट्रीम है वो ट्रिब्यूटरी है और ये जो मेन स्ट्रीम है वो मेन रिवर है। तो ये एक ड्रेनेज बेसिन ये हो गया, दूसरा ड्रेनेज बेसिन ये हो गया, ठीक है, और बीच में जो अपलैंड है ये हाईलैंड है, जो इसको क्या कहते हैं, वाटर डिवाइड कहते हैं। वाटर डिवाइड की वजह से ही रिवर अपना डायरेक्शन अलग अलग रखती है,
इधर की रिवर इधर फ्लो कर रही है, इधर की रिवर इधर ईस्ट वर्ड फ्लो कर रही है, ठीक है। अब ये किताब वाले मैप में तुम लोग भी जरा देख लो, है ना, बुक में भी। Are you seeing this map? Map of India? Yes, ma'am. यहाँ से एक एक रिवर सिस्टम देखो, ये है इंडस। यहाँ से इंडस स्टार्ट होती है और ऐसे ऐसे नॉर्थ वेस्ट की तरफ फ्लो होते हुए इधर पाकिस्तान में चली जाती है, ठीक है। और पाकिस्तान से होते हुए ये अरेबियन सी में ड्रेन कर रही है, यहाँ कराची के पास। यहाँ कौन सा शहर है पाकिस्तान का? कराची। तो कराची के पास से ये अरेबियन सी में ड्रेन हो रही है। और इंडस रिवर के बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज हैं, देखो, जैसे कि झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, ये सब सतलुज आपस में एक दूसरे को ज्वाइन करते करते और लास्ट में सतलज के वाटर में ज्वाइन करके यहाँ इंडस में ज्वाइन कर जाते हैं, समझे। हर एक रिवर ना अलग अलग इंडस को नहीं ज्वाइन कर रहा है। यहाँ पर देखो, झेलम और चेनाब पहले आपस में कन्फ्लुएंस हो गए, ज्वाइन हो गए, फिर इन दोनों का ज्वाइंट वाटर रिवर रावी के साथ मिल गया, फिर ये तीनों का ज्वाइंट वाटर आके सतलज में मिल गया, और चार जब एक हो गए तो चारों का ज्वाइंट वाटर इंडस में मिल गया, और इस तरह से ये अरेबियन सी में ड्रेन हो रहे हैं। तो तुम देख रहे हो ना कि ये इंडस रिवर सिस्टम जो है, इस पूरे को क्या कहेंगे? इस पूरे को कहेंगे इंडस रिवर सिस्टम, और पूरे एरिया को कहेंगे ड्रेनेज बेसिन ऑफ इंडस, ठीक है ना। ये क्या है, ये पूरे इस पूरे लैंड को क्या कहेंगे? ड्रेनेज बेसिन ऑफ इंडस रिवर, और पूरे सिस्टम को कहेंगे इंडस रिवर सिस्टम, जिसमें सारे ट्रिब्यूटरीज मिले हुए हैं। तो ये सारा सिस्टम जो है इंडस रिवर सिस्टम, ये इधर वेस्ट की तरफ, साउथ वेस्ट की तरफ जा रहा है, जबकि यहाँ देखें, यहाँ से देखना शुरू करें तो गंगा रिवर सिस्टम पूरा ईस्ट की तरफ जा रहा है। इसके फ्लो का डायरेक्शन क्या है? ईस्टवर्ड। तो ये क्यों हुआ कि वो इंडस इधर वेस्ट की तरफ जा रहा है, साउथ वेस्ट की तरफ, और गंगा इधर ईस्ट की तरफ जा रही है, क्यों? क्योंकि जरूर यहाँ पे ऐसा कोई डिवाइडिंग लाइन है यहाँ पे, इसी को कहते हैं अंबाला वाटर डिवाइड, ठीक है ना। ये हरियाणा के पास ये एरिया को, ये इतना हाईलैंड है, अपलैंड है, कि इसको कहते हैं अंबाला वाटर डिवाइड। तो क्या लिखेंगे कि रिवर इंडस, इंडस रिवर सिस्टम एंड गंगा रिवर सिस्टम आर सेपरेटेड बाय द अंबाला वाटर डिवाइड, ठीक है। गंगा के ट्रिब्यूटरीज को थोड़ा यहाँ स्टडी कर लो एक बार फिर से। ये देखो रिवर शारदा, रिवर शारदा आकर के यहाँ पे पहले घाघरा रिवर को ज्वाइन कर लेती है, और घाघरा का ज्वाइंट वाटर जो है फिर आके गंगा में ज्वाइन करता है। और ये गंडक रिवर है, बहुत बड़ी रिवर ये भी है, घाघरा गंडक आर द वेरी बिग रिवर्स विच ज्वाइन रिवर गंगा। फिर ये देखो रिवर कोशी, कोशी के पास ही यहाँ पर रिवर कमला, इसके पहले इधर रिवर बागमती, इधर महानंदा, इसकी तरफ रिवर महानंदा, बहुत सारे रिवर का यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। तो बहुत सारे रिवर जो के हैं हिमालय से आके गंगा को ज्वाइन करते हैं, और इधर सेंट्रल हाईलैंड से आके ज्वाइन करने वाले रिवर में फिर से देखो रिवर चंबल दिख रहा है, रिवर चंबल, यस मैम, यस मैम, रिवर बेतवा, हाँ, रिवर केन और सोन भी है। तो ये सारे रिवर पहले यमुना को ज्वाइन करते हैं, और यमुना का ज्वाइंट वाटर यहाँ पे प्रयागराज में गंगा के साथ मिल जाता है। और सोन एक अलग रिवर है जो कि सेंट्रल हाईलैंड से ही आती है, लेकिन गंगा में डायरेक्टली ज्वाइन करती है, रिवर सोन, है ना, इसको पटना में के पास देखा जा सकता है, रिवर सोन। तो ये हो गया, ये पूरा सिस्टम, इस पूरे सिस्टम में, गंगा रिवर सिस्टम में, ये घाघरा, गंडक, कोशी, शारदा, गंगा, यमुना, बेतवा, चंबल, ये सब आ जाएंगे, सोन, ये इस सिस्टम में ना इन पूरे रिवर्स का नाम आ जाएगा गंगा रिवर सिस्टम में। और यहाँ से वहां तक ये पूरा एरिया जो है वो गंगा का ड्रेनेज बेसिन हो गया, समझ गए ना। ये पूरा किसका ड्रेनेज बेसिन है? ड्रेनेज बेसिन ऑफ रिवर गंगा, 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 गंगा। अब यहाँ देखो एक और वाटर डिवाइड दिखाते हैं, यहाँ पे कौन सा माउंटेन है, नाम बताओ जल्दी से।
वेस्टर्न घाट माउंटेन्स वेस्टर्न घाट माउंटेन्स वेस्टर्न घाट माउंटेन्स मेरी कोंकण भी है मैम हां तो वेस्टर्न ये वेस्ट पेनिनसुलर इंडिया के वेस्टर्न साइड में यहां पे जो बहुत माउंटेन का एक लंबा चेन है उसको कहते हैं वेस्टर्न घाट माउंटेन और वेस्टर्न घाट माउंटेन के वेस्ट में क्या है तो वेस्टर्न कोस्टल प्लेन है कोंकण कन्नड़ और मालाबार प्लेन का एरिया है ना वो माउंटेन का एरिया नहीं तो यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट माउंटेन है ना ये भी एक वाटर डिवाइड का काम करता है इस एरिया को तुम देखो यहाँ पे महाराष्ट्र में तो यहाँ से या तो रिवर इधर ईस्ट की तरफ फ्लो कर रहे हैं जैसे गोदावरी कृष्णा सब बे ऑफ बंगाल में जा रहे हैं ठीक है और नहीं तो ये सारे रिवर इधर वेस्ट की तरफ अरेबियन सी में जा रहे हैं रिवर तापी रिवर नर्मदा रिवर माही रिवर हाँ केरला में एक बहुत बड़ी रिवर है रिवर पेरियार वो इधर वेस्ट की तरफ जा रही है तो यहाँ वेस्टर्न घाट भी एक वाटर डिवाइड का काम करता है कि रिवर या तो वेस्ट की तरफ जाएंगे या फिर रिवर उसके वेस्टर्न घाट माउंटेन के ईस्ट की तरफ ड्रेन करेंगे तो ईस्ट की तरफ ड्रेन होने वाले रिवर्स का ज्यादा नंबर है ना वो ज्यादा संख्या में नदियां हैं बड़ी बड़ी रिवर्स हैं जो वेस्टर्न घाट के ईस्ट में फ्लो करती हैं ये गोदावरी पेन गंगा वैन गंगा बहुत सारे रिवर्स हैं कृष्णा तुंगभद्रा रिवर कोयना रिवर कोयना रिवर कावेरी रिवर बहुत सारे जो ईस्ट वार्ड फ्लो करते तो समझ गए ना कि वाटर डिवाइड का एक कम से कम दो एग्जाम्पल तुम लिख सकते हो कौन कौन सा रिपीट करो अम्बाला वाटर डिवाइड हो गया और एक हो गया आपको वेस्टर्न घाट वाटर डिवाइड अब ये सारे छोटे छोटे क्वेश्चन लिख लो द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन is of Nile River in Egypt. Which river has the largest basin in India? So, isme likh lo. Ganga. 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 River has the largest basin in India. और पूरे वर्ल्ड में देखे तो ये रिवर नाइल जो अफ्रीका के ईस्टर्न साइड में है कंटिनेंट ऑफ अफ्रीका है ना उसके ईस्टर्न साइड में रिवर नाइल है उसका लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन है मैं मेरे बुक में अमेज़न रिवर है मैम मेरे बुक में अमेज़न लिखा है हां हां सही हां तो यस मैम सुनो सुनो एक ये ना ये मिस्टेक है यहां पे नाइल इतनी बड़ी बेसिन नहीं है नाइल रिवर लॉन्गेस्ट है जरूर मतलब एक बहुत लॉन्ग रिवर है लेकिन ड्रेनेज बेसिन जब देखेंगे ना तो वो अमेज़न का बड़ा है क्योंकि अमेज़न में ना ट्रिब्यूटरीज हजारों हजार है इसलिए अमेज़न रिवर का बेसिन बड़ा है तो तुम यहाँ जिसके बुक में ये लिखा है ना वो चेंज कर लो मैम इंडिया में तो गंगा और ब्रह्मपुत्र होगा ना लार्जेस्ट बेसिन एक पूछा जा रहा है ना तो तुम गंगा का नाम बोलोगे तो वर्ल्ड में क्या लिखेंगे अमेज़न रिवर बेसिन एंड इंडिया में क्या लिखेंगे गंगा रिवर रिवर गंगा हाँ तो क्वेश्चन ऐसे भी फॉर्म कर लो कि नेम द लार्जेस्ट रिवर बेसिन इन द वर्ल्ड एंड इन इंडिया Name the largest river. Ma'am. हाँ बोलो. World largest drainage basin कौन सा है? Amazon. AMAZON. Amazon जो कि South America में है. उसको तुम आज atlas में जरूर देखोगे अभी. South America का northern half बिल्कुल Amazon basin से ढका हुआ है. Question लिखो तो. Name the largest drainage basin of the world and India. Answer likho. The largest drainage basin of the world is Amazon River Basin in South America. Amazon, A-M-A-Z-O-N. Amazon River Basin in South America and Ganga Basin in India. गंगा बेसिन इन इंडिया ये पिक्चर देखो वो आंसर हो गया सबका एक बार आंसर रिपीट कर दो द लार्जेस्ट ड्रेनेज बेसिन
देखो अब जब सिंगल लॉन्गेस्ट रिवर की बात होती है ना, सिंगल लॉन्गेस्ट रिवर उसमें है नाइल का रिकॉर्ड है उसमें. नाइल इज द सिंगल लॉन्गेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड. और अमेरिका में है, नॉर्थ अमेरिका में मिसिसिपी मिसौरी, ये दो रिवर मिला कर ना वो सबसे बड़ी है. लेकिन वो उसमें टू रिवर्स हो गए और यहाँ क्या है कि सिंगल नाइल रिवर इज द लॉन्गेस्ट. तो लॉन्गेस्ट में इसका रिकॉर्ड है नाइल रिवर का. अब ये पिक्चर देख रहे हो इसके बारे में जानो. क्वेश्चन लिखो तो व्हाट इज अ गॉर्ज, GORGE. What is a gorge? Did you write? Yes, yes, ma'am. हाँ. Yes, ma'am. अब ये देख रहे हो ना दोनों तरफ इतना हाई माउंटेन है और इतनी गहराई में ये नदी बह रही है अंदर. तो ये इतनी गहराई में कैसे है? तो दोनों तरफ से ये इसने इरोजन किया है. इरोजन है ना, बहुत लंबे समय तक इरोजन होते होते रिवर इतनी गहराई में फ्लो कर रही है. माउंटेन पहले से होगा लेकिन यहाँ जो रिवर फ्लो करना शुरू की तो इसके अंदर और ये डीप पाथ बनाते गई है ना. तो ये एक इरोजनल फीचर है, रिवर का इरोजनल फीचर है. आंसर लिखो. अ गॉर्ज इज एन, अ गॉर्ज GORGE. A gorge is an erosional feature of river in upper course. In its upper course, a gorge is an erosional feature in its upper course. Full stop. It is in the form of U-shaped valley. It is in the form of U, capital U likhna inverted comma mein. It is in the form of U-shaped valley. Ye bhi river ka ek valley hua jiska shape kaisa hai, aise channel ki tarah U-shape hai. U, ye U bana raha hai na, idhar se vertical mountain wall hai dono side se. Repeat the answer. Hai na, kaun likh liya, repeat karo. A gorge is an erosional feature of a river in its upper course. It is in the form of U-shaped valley. Channel. एक मिनट रुक जाओ. प्रज्ञा तुम रीडिंग करो तो. Yes, ma'am. Ma'am, a gorge is an erosional feature of a river in its upper course. It is in the form of U-shaped valley. हाँ, ठीक है. तो इंडिया में ना गॉर्ज बनाने वाले कुछ रिवर्स हैं, जैसे रिवर सतलज का भी गॉर्ज बनता है, रिवर ब्रह्मपुत्रा भी और रिवर इंडस भी. ये तीन रिवर खास करके गॉर्ज बनाते हैं, बहुत डीप गॉर्ज बनाते हैं. रिवर ब्रह्मपुत्रा अरुणाचल प्रदेश में एंटर करने के समय बहुत डीप गॉर्ज बनाती है. फिर रिवर सतलज जहाँ के भाखड़ा नंगल डैम बना हुआ है, भाखड़ा डैम स्पेशली, तो वहाँ पे बहुत बड़ा गॉर्ज है रिवर सतलज का. और इंडस का भी डीप गॉर्ज होता है क्योंकि ये सारे रिवर माउंटेनस एरिया में फ्लो कर रहे हैं, ठीक है ना. गंगा का भी है गॉर्ज जहाँ की आपको डैम बना हुआ है, टेहरी डैम उस जगह, ठीक है. उसके दो हेड स्ट्रीम्स है गंगा के, वो हम लोग अभी बाद में पढ़ेंगे.